मौसम कोई भी हो, चिकन सूप सबका फेवरेट होता है। आज हम घर पर एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन सूप बनाकर रेडी करेंगे और जो बहुत ही कम सामान में बनकर तैयार हो जाएगा। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम चिकन को अच्छे तरीके से धोकर साफ़ कर लिया था। 8 से 10 लहसुन की कलियां, एक शिमला मिर्च, एक गाजर और 2 से 3 प्याज को बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया था। अब एक पैन लेंगे, पैन में एक बड़ा चम्मच हम देसी घी का डालेंगे। जब देसी घी हमारा थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तब इसमें हम खड़े मसाले ऐड करेंगे। मैंने 3 से 4 लौंग ली हैं और 4 से 5 साबुत वाली काली मिर्च ली हैं। बस 2 ही खड़े मसाले का हम यूज़ करेंगे, इससे जो है चिकन का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। जब हमारा ये खड़ा मसाला गर्म हो जाएगा, अच्छे तरीके से रोस्ट हो जाएगा, तब हम इसमें अपना चिकन ऐड करेंगे। अब सारे चिकन को हम पैन में डाल देंगे। पैन में चिकन को डालने के बाद चम्मच की हेल्प से हम अलट पलट करते हुए 5 से 7 मिनट तक अपने चिकन को इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। बस इसमें इतने ही घी की ज़रूरत होगी, इसमें ज़्यादा तेल या घी डालने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि हम इसका बहुत कम तेल में सूप बनाएंगे। 5 से 7 मिनट तक अच्छे तरीके से आप अलट पलट करते हुए चिकन को फ्राई कर लें और आप देखेंगे कि 5 से 7 मिनट के बाद चिकन ने जो है नीचे पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमने इसमें 1 से 1.5 लीटर पानी का डाला है। 250 ग्राम हमने चिकन लिया था, उस हिसाब से हमने इसमें 1.5 लीटर पानी का डाला है। 1.5 लीटर पानी डालने के बाद अब हम इसको ढककर 15 से 20 मिनट के लिए पका लेंगे। 15 से 20 मिनट के बाद आप देखेंगे कि हमारा जो चिकन है वो सॉफ्ट हो गया है। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ी देर और भी पका सकते हैं। अगर आपका चिकन देखने में अगर आपको थोड़ा सा हार्ड लग रहा हो तो आप इसको 5 से 7 मिनट के लिए और भी पका सकते हैं। ये जो चिकन का स्टॉक बच गया है इसको फेंकना नहीं है, इसी से हम अपना सूप बनाकर रेडी करेंगे। उसी पैन में मैंने एक बड़ा वाला चम्मच भरकर घी का डाला है। उसमें अब हम अपना लहसुन डालेंगे। लहसुन को अच्छे तरीके से हम फ्राई करेंगे। जब हमारा लहसुन फ्राई हो जाएगा तब इसमें हम बाकी सब्जियां ऐड करेंगे। ध्यान रखिएगा जो हमारा सब्जियां हैं हमने उनको ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि सूप में जो सब्जियां हैं उनका क्रंच बना रहना चाहिए। हल्का सा ही हमने बस इसका कलर चेंज करने तक इसमें इसको पकाना है। अब शिमला मिर्च को भी ऐड कर देंगे और गाजर को भी ऐड कर देंगे। बस 2 मिनट तक हम इसी तरीके से सभी सब्जियों को रोस्ट कर लिया है। ध्यान रखिएगा सब्जियों को हल्का सा ही रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। उसके बाद इसमें हम अपने बेसिक मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक का मिलाया है, आधा छोटा चम्मच लाल वाली मिर्च मिलाई है, आधा छोटा चम्मच इसमें काली वाली मिर्च डाला है। काली मिर्च से टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच अजीनोमोटो का डाला है। अजीनामोटो से एकदम मार्केट जैसा टेस्ट आता है। जो मार्केट में हम सूप लेने जाते हैं उन सभी सूप में अजीनामोटो डला होता है। आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच सोया सॉस डाली है। उसके बाद इसमें हम अपना चिकन ऐड करेंगे। जो चिकन था मैंने उसको छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कर लिया था। उसके बाद हमने सारे चिकन को इसमें ऐड कर दिया है और वो जो पानी का स्टॉक भी हमने बचा कर रखा था, सारे स्टॉक को भी हमने इस चिकन में ऐड कर देना है। अब इसके बाद इसमें हमने 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर को मिलाया है। कॉर्नफ्लोर को पानी में डालकर इसकी एक पतली सी स्लरी बना ली, उसको भी हमने इसमें ऐड कर देना है। इससे क्या होगा, हमारा जो चिकन है थोड़ा सा थिक हो जाएगा। अब 10 मिनट के लिए ढककर चिकन को पका लेना है। 10 मिनट के बाद इसमें 1 चम्मच हमने ओरिगेनो का डाला है और एक अंडे को अच्छे तरीके से फेंट कर इसमें हम ऐड कर देंगे। अंडा डालने से एकदम देखने में भी इसका लुक बिल्कुल एकदम ढाबा स्टाइल जैसा आएगा। जैसे हम मार्केट में सूप पीते हैं, बिल्कुल एकदम देखने में उसका लुक भी वैसा बनेगा और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। देखिए कितना बढ़िया हमारा ये चिकन सूप बनकर रेडी हो गया है। आप भी अपने घर पर इस तरीके से चिकन सूप बनाएं और अपना कमेंट ज़रूर बताएं।